जयपुर के चिड़ियाघर के अंदर। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे इस पेड़ के नीचे पड़ा है एक मगरमच्छ। हमारे सिली साइड में भी काफ़ी मगरमच्छ है और वहाँ पे भी, वहाँ पे चलते हैं, दिखाते हैं आपको मगरमच्छ को। इसके अंदर है सफ़ेद हवासील। ये देखने में बहुत बड़े बड़े हैं, अंदर है ना काफ़ी तो चीज़ छोटे लग रहे हैं, लेकिन ये बहुत बड़े बड़े हैं। और इसके अंदर 7-8 बैठे हैं। यो भाई साहब, शेर को, भालू को या चीता को, इस चीज को या शेर को इतना क्यों? शेर का जाल इतना छोटा रखा है। शेर कूद जाए पर नहीं, शेर कूद जाए चलने लगा ना, बाहर आ जाए। तो भालू को हो सकते है नीचे नीचे देख, मतलब एकदम नाड़ों से बना रखो है भालू भैया। और घर देख कितना मस्त है। अब हम कुछ और छोड़ता तो और कुछ देखता भी, अब हम कुछ भी ना छोड़ रखो। यहाँ छोड़ना चाहिए, मगर पानी छोड़ 4 मिनट बाद। एम हुआ वो नाम। 5 फीट की ऊंचाई होती है, आकार 5 फीट की लंबाई होती है। ये बिल्कुल नज़दीक है, 5 फीट की लंबाई है भाई तेरी, है ना?
गुस्सा में? हाँ काट रहा है। गुस्सा में नहीं? देख लियो भाई म्यूजियम, देख ले भाई। शेर फिर मिला। अरे भाई 2-4 पकड़ लियो, मैं तो बहुत कड़ा हूँ हाथ छोड़ा। भाई सही बात है। वीडियो को लाइक कर दियो, चैनल सब्सक्राइब कर दियो, कोई दिक्कत ना, बढ़िया ठीक ठाक। और जो कभी आएंगे तो आपको शेर दिखाएंगे, ठीक है।